गजाननं भूतगणादिसेवितं कपितजम्बूफलसारं भक्षितम् उमासुतं शोकविनाशकारणं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। ॐ गणपतये नमः। ॐ नमः शिवाय। ॐ श्री श्याम देवाय नमः। ॐ हनुमते नमः। सभी देवी देवताओं की जय। आज हम रामायण के बालकांड में दोहा 156 से आगे पढ़ेंगे। कथा शुरू करने से पहले मैं आप सभी भक्तजनों से कहना चाहती हूँ कि इस कथा को सिर्फ एक साधारण राम कथा ना समझे। ये राम नाम की एक बूटी की तरह है, औषधि है। इसे एक अमृत के समान दवाई समझकर ग्रहण करें। वो भजन में भी एक लाइन आती है ना कि बूटी पी गए हनुमान जिनके हृदय में है राम। बूटी पी गए हनुमान जिनके हृदय में है राम। जिसने लंका जाए जलाई खिड़की खोल खोल के। जिसने लंका जाए जलाई खिड़की खोल खोल के। हरि भगतों ने रास रचाया बूटी घोल घोल के। बूटी घोल घोल के हरि बोल बोल के। हरि भगतों ने रास रचाया बूटी घोल घोल के। कथा प्रारंभ होत है सुनो वीर हनुमान। राम लखन और जान की सदा करे कल्याण। सियावर रामचंद्र की जय। हनुमत डटे रहो आसन पर जब लग कथा राम की होय। कथा राम की होय भगवन कथा राम की होय। हनुमत डटे रहो आसन पर जब लग कथा राम की होय। सियावर रामचंद्र की जय। नील महीधर शिखर सम देखी विशाल बराहु। रामा देखी विशाल बराहु। चपरी चलऊँ है सूट की नृप हाँ कि न होई निबाहु। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। करो कल्याण जय जय राम। हरो अज्ञान जय जय राम। नील पर्वत के शिखर के समान विशाल उस सूअर को देखकर राजा घोड़े को चाबुक लगाकर तेजी से चला और उसने सूअर को ललकारा कि अब तेरा बचाव नहीं हो सकता। आवत देखी अधिक रव बाजी चले बराह मरुत गति भाजी। तुरत कीन नृप सर संधाना मही मिली गयऊँ बिलोकत बाना। इस चौपाई का अर्थ है अधिक शब्द करते हुए घोड़े को अपनी तरफ आता देखकर सूअर पवन वेग से भाग चला। राजा ने तुरंत ही बाण को धनुष पर चढ़ाया। सूअर बाण को देखते ही धरती में दुबक गया। तकी तकी तीर महिष चलावा करी छल सूअर शरीर बचावा। प्रगट दुरत जाई मृग भागा ऋष बस भूप चलेऊँ संग लागा। राजा तक तक कर तीर चलाता है परंतु सूअर छल करके शरीर को बचाता जाता है। वह पशु कभी प्रकट होता है और कभी छिपता हुआ भाग जाता था और राजा भी क्रोध के वश उसके साथ पीछे चला जाता था। गयाऊँ दूरी घन गहन बराहूँ
जह नाहिन गज बाजी निबाहु, अति अकेल बन विपुल कलेशु, तदपि न मृग मग तजई नरेशु। सुअर बहुत दूर ऐसे घने जंगल में चला गया जहाँ हाथी घोड़े का निबाह नहीं था। राजा बिल्कुल अकेला था और वन में कलेश भी बहुत था। फिर भी राजा ने उस पशु का पीछा नहीं छोड़ा। कोल बिलो की भूप बड़ धीरा, भागी पैठ गिरी गुहा गंभीरा, आगम देखी नृप अति परिछाई, फिरेऊ महाबन परेऊ भुलाई। इस चौपाई का अर्थ है, राजा को बड़ा धैर्यवान देखकर सुअर भागकर पहाड़ की एक गहरी गुफा में जा घुसा। उसमें जाना कठिन देखकर राजा को बहुत पछता कर लौटना पड़ा और उस घोर वन में वह रास्ता भूल गया। खेद खिन्न क्षुदित त्रिषित, राजा बाजी समेत, रामा राजा बाजी समेत, खोजत व्याकुल सरित सर, जल बिनु भयउ अचेत, सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। इस दोहे का अर्थ है, बहुत परिश्रम करने से थका हुआ और घोड़े समेत भूख प्यास से व्याकुल राजा नदी तालाब खोजता खोजता पानी बिना बेहाल हो गया। फिर तब विपिन आश्रम एक देखा, तह बस नृपति कपट मुनि बेसा, जासु देश नृपलीन चढ़ाई, समर सेन तजी गयऊँ पराई। वन में फिरते फिरते उसने एक आश्रम देखा। वहाँ कपट से मुनि का वेश बनाए एक राजा रहता था, जिसका देश राजा प्रताप भानु ने छीन लिया था और जो सेना को छोड़कर युद्ध से भाग गया था। समय प्रताप भानु कर जानी, आपन अति असमय अनुमानी, गयऊ न ग्रह मन बहुत गलानी, मिला न राज ही नृप अभिमानी। प्रताप भानु का समय अच्छे दिन जानकर और अपना कुछ समय बुरे दिन अनुमान कर उसके मन में बड़ी गलानी हुई। इससे वह न तो घर गया और न अभिमानी होने के कारण राजा प्रताप भानु से ही मेल किया। रिस कर मारी रंक जिमि राजा, विपिन बसई तापस के साजा, तासु समीप गवन नृप कीना, यह प्रताप रवि ते ही तब चीन्हा। दरिद्र की भांति मन ही में क्रोध को मारकर वह राजा तपस्वी के वेश में वन में रहता था। राजा प्रताप भानु उसी के पास गया। उसने तुरंत पहचान लिया कि यह प्रताप भानु राजा है। राव त्रिषित नहीं सो पहचाना, देखी सुबेश महामुनि जाना, उतरी तुरग ते कीन प्रणामा, परम चतुर न कहूँ निज नामा। राजा प्यासा होने के कारण व्याकुलता में उसे पहचान न सका। सुंदर वेश जानकर उस राजा ने उसे महामुनि समझा और घोड़े से उतरकर उसे प्रणाम किया, परंतु बड़ा चतुर होने के कारण राजा ने उसे अपना नाम नहीं बतलाया। भूपति त्रिषित बिलोकिते ही, सरबरु दीन देखाई, रामा सरबरु दीन देखाई, मज्जन पान समेत है, कीन नृपति हर साई, सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम, करो कल्याण जय जय राम, हरो अज्ञान जय जय राम। राजा को प्यासा देखकर उसने सरोवर दिखला दिया। हर्षित होकर राजा ने घोड़े सहित उसमें स्नान और जलपान किया। श्यावर रामचंद्र की जय, कथा विसर्जन होत है, सुनो वीर हनुमान, राम लखन और जानकी सदा करे कल्याण, सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम।